ତରଫରୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ହେଲେ ଲାଷ୍ଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ଚଳିତ ଶିକ୍ଷାବର୍ଷ ପାଇଁ ପ୍ରକାଶିତ ସରଫ ଟେଷ୍ଟ ପେପରର ମଡେଲ ପ୍ରାକ୍ଟିସ ସେଟ୍ର ସେଟ୍ ଫୋର୍ର ପାର୍ଟ ୱାନ୍ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଥିଲେ। ଏଥିରେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର ଏକରୁ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର ଉଣେଇଶ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମେ ପାର୍ଟ ୱାନ୍ରେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିସାରିଛେ, ଯେଉଁ ମଡେଲ ପ୍ରାକ୍ଟିସ ସେଟ୍ ରହିଛି ଫର୍ ହାପିୟରଲି ଏକ୍ଜାମିନେସନ୍। ଆଜି ହେଉଛି ସେଇ ସେଟ୍ ଫୋର୍ର ସେକେଣ୍ଡ ପାର୍ଟ। ଏଥିରେ ଆମେ 20 ନମ୍ବରରୁ ଅବଶିଷ୍ଟାଂଶ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ହଁ ପିଲାମାନେ ଯେଉଁମାନେ ମୋ ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ, ମାତ୍ର ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମୋ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିନାହଁ, ଏହାକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦିଅ, ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କର ଏବଂ ଭିଡ଼ିଓକୁ ବହୁମାତ୍ରାରେ ତୁମ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କ ସହିତ ସେୟାର କର। ତେବେ ଡେରି କରିବାନି, ଆସ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓଟି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ସେଟ୍ ଫୋର୍ ସୌରଭ ଟେଷ୍ଟ ପେପର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 20। P ଓ Q ବିନ୍ଦୁ ଦ୍ୱୟ ମଧ୍ୟରେ ଦୂରତା 13 ଏକକ, Pର କ୍ରମିତ ଯୋଡ଼ି 212 ଓ Q ବିନ୍ଦୁଟି X ଅକ୍ଷରେ ଉପରେ ଅବସ୍ଥିତ ହେଲେ Qର କ୍ରମିତ ଯୋଡ଼ି କେତେ। ପିଲାମାନେ ଲକ୍ଷ୍ୟ କର, P ଓ Q P ବିନ୍ଦୁର ସ୍ଥାନାଙ୍କ ଦେଇଛି 2 ଆଉ 12, କିନ୍ତୁ Q ବିନ୍ଦୁର ସ୍ଥାନାଙ୍କ ଦେଇନାହିଁ। ଆମେ Q ବିନ୍ଦୁର ସ୍ଥାନାଙ୍କ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବା ଏବଂ ଦତ୍ତ ଦେଇଛି Q ବିନ୍ଦୁଟି ଏକ୍ସ ଅକ୍ଷରେ ଅବସ୍ଥିତ। ତେବେ ଆମେ ବେସିକ୍ କନସେପ୍ଟ ଜାଣିଛେ ପିଲାମାନେ, ଯଦି କୌଣସି ବିନ୍ଦୁ ଏକ୍ସ ଅକ୍ଷରେ ଅବସ୍ଥିତ ତାର ଏକ୍ସ ସ୍ଥାନାଙ୍କ ରହିବ, ମାତ୍ର ୱାଇ ସ୍ଥାନାଙ୍କ 0 ହେବ। ତେଣୁ ମନେକର କ୍ୟୁ ବିନ୍ଦୁର ସ୍ଥାନାଙ୍କକୁ ନେବା ଏକ୍ସ 0। କାହିଁକି ମୁଁ 0 ନେଲି ନା, ଯେହେତୁ ଏହା ଏକ୍ସ ଅକ୍ଷରେ ରହୁଛି, ଏହାର ୱାଇ ସ୍ଥାନାଙ୍କ 0। ବୁଝିହେଲା ପିଲେ? ତେବେ ପି କ୍ୟୁ କେତେ ଦେଇଛି, ଦୂରତା ନା 13 ଏକକ। ତେବେ ଏଠି ଆମେ ଉପବାଦ୍ୟ ଏକ ଆପ୍ଲାଏ କରିବା କୋଅର୍ଡିନେଟ୍ ଜିଓମେଟ୍ରିର। ଦୂରତାର ସୂତ୍ର ହେଲା x2 - x1 ବର୍ଗ + y2 - y1 ବର୍ଗର √(13) ଏକକ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ପୁଟ୍ କରିଦେଲେ x2 ଅର୍ଥାତ୍ x - 2ର ବର୍ଗ + 0 - 12ର ବର୍ଗର √(13) ଏକକ। ଏପଟେ LHSରେ ଯେଉଁ √(ଓଭର) ଥିଲା RHSକୁ ତାହା ସ୍କୋୟାର ହେଇଗଲା। ଏଠି ପଡ଼ିଗଲା ପିଲେ a - b² (a²) + b² - 2ab। ଏଠି ହେଇଗଲା 12ର ବର୍ଗ ଅର୍ଥାତ୍ -12ର ବର୍ଗ ହେଇଗଲା 144। ତାପରେ ଆକୁ ସମାଧାନ କଲା ପରେ ଆମେ ଗୋଟେ ଦ୍ୱିଘାତୀ ସମୀକରଣ ପିଲେମାନେ ଦେଖ ପାଉଛେ, x²-4x - 21 = 0। ଏଇ ଦ୍ୱିଘାତୀ ସମୀକରଣରୁ ଆମେ ମିଡିଲ ଫ୍ରାକ୍ସନ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଏକ୍ସର ମାନ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବା। ଏଠି -4x ମୁଁ ଭାଙ୍ଗିଲି, +3x - 7x। -7x +3x ଗଲେ -4x ହେଉଛି। ତେଣୁ ଏଇ ଦୁଇଟା ଯାକ ପଦରୁ ମୁଁ ଏକ୍ସ କମନ୍ ନେଲି, ଆଉ ରହିଲା x+3। ଏଠି -7 କମନ୍ ଗଲା, ଏଠି ରହିଲା ମଧ୍ୟ x+3। ଏଇଟା ମାଇନସ୍ଟା ପ୍ଲସ୍ ହେଇଗଲା ଯେହେତୁ ମାଇନସ୍ କମନ୍ ଗଲା। ତେବେ ଲକ୍ଷ୍ୟ କର ପିଲେ, ଟୋଟାଲ ଉପରେ ଆମର x+3 କମନ୍ ଗଲା, x+3 ହୋଲ୍ ଇନ୍ ଟୁ x - 7 = 0। ତେବେ ଆମେ ଏଠି ପାଇଗଲେ ପିଲେ x+3 = 0 କିମ୍ବା x - 7 = 0। ତେବେ ଏକ୍ସର ଭାଲ୍ୟୁ ପାଇଗଲେ -3 କିମ୍ବା ଏକ୍ସର ଭାଲ୍ୟୁ ପାଇଲେ 7। ତା ମାନେ ଯେହେତୁ ଏହା ଗୋଟିଏ ଦ୍ୱିଘାତୀ ସମୀକରଣ ଆସିଲା, ଆମେ ଏକ୍ସର ଦୁଇଟି ମାନ ପାଇଲେ, ଗୋଟେ -3 - 7। ତେବେ ଆମେ କ୍ୟୁ ବିନ୍ଦୁର ସ୍ଥାନାଙ୍କକୁ କ'ଣ ନେଇଥିଲେ ନା x0, ତା ମାନେ ଏହାର କ୍ରମିତ ଯୋଡ଼ି ହେବ କ'ଣ ନା -3 - 0 କିମ୍ବା 7 - 0। ଦୁଇଟି ଉତ୍ତର ଠିକ୍, -3 - 0 ହୋଇପାରେ ବା 7 - 0 ହୋଇପାରେ। ଦେଖିବା କେଉଁ ଅପସନରେ ଆମର କ'ଣ ଉତ୍ତର ଅଛି। ଲକ୍ଷ୍ୟ କର ପିଲେ, -3 - 0 ନାହିଁ କିନ୍ତୁ 7 - 0 ଅଛି, ତେଣୁ ଅପସନ୍ ବି ହେଉଛି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 21, ଯଦି 1-2 ବିନ୍ଦୁଟି 4-2 ଓ k-6 ବିନ୍ଦୁ ଦ୍ୱୟର ସଂଯୋଜକ ରେଖାଖଣ୍ଡର ମଧ୍ୟ ବିନ୍ଦୁ ହୁଏ, ତେବେ କେର ମାନ କେତେ। ତେବେ ଲକ୍ଷ୍ୟ କର ପିଲେ ଚିତ୍ରକୁ, ଏ ବିନ୍ଦୁର ସ୍ଥାନାଙ୍କ ଦେଇଛି 4-2, ବି ବିନ୍ଦୁର ସ୍ଥାନାଙ୍କ ଦେଇଛି k-6, ଏଇ ଏ ବି ରେଖାଖଣ୍ଡର ମଧ୍ୟ ବିନ୍ଦୁ ପି ଏବଂ ଏ ପି ବିନ୍ଦୁର ସ୍ଥାନାଙ୍କ ଦେଇଛି 1-2। ଆମକୁ ସେ ପଚାରିଛି ଏଠି ଯେଉଁ ବି ବିନ୍ଦୁର ସ୍ଥାନାଙ୍କ କେ ରହିଛି, ଏ କେର ମାନ କେତେ। ତେବେ ଲକ୍ଷ୍ୟ କର ପିଲେ, ତେବେ ପିଲେମାନେ ଲକ୍ଷ୍ୟ କର, କେଟା ଆମର ଏକ୍ସ ସ୍ଥାନାଙ୍କରେ ରହିଛି, ତେବେ ମଧ୍ୟବିନ୍ଦୁର ଏକ୍ସ ସ୍ଥାନାଙ୍କର ସୂତ୍ର କ'ଣ ନା x1 + x2/2। ଆଚ୍ଛା, ମଧ୍ୟବିନ୍ଦୁର ଏକ୍ସ ସ୍ଥାନାଙ୍କ କେତେ ନା 1, ୱାଇ ସ୍ଥାନାଙ୍କ ହେଲା -2। ତେବେ ମଧ୍ୟବିନ୍ଦୁର ଏକ୍ସ ସ୍ଥାନାଙ୍କରେ ମୁଁ 1 ପୁଟ୍ କଲି, = x1 - 4, x2 - k, ତେଣୁ 4 + k / 2।
आपको समाधान कले आम के वैल्यू पाई बजरण करदे आम पाइले फोर प्लस के इज इक्वल टू दुई को एक प्रडक्ट कले दुई तेब व्हाट इज द वैल्यू ऑफ के ना टू माइनस फोर एपटे जो प्लस फोर रही एल एच एस आर एच एस को चलीगला टू माइनस फोर इज इक्वल टू माइनस टू तेब के वैल्यू है माइनस टू देखा केपसन माइनस टू रही अप्सन डी हे राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 22 दुईट बिंदु ए ओ बी स्थानांक यथाक्रमे ए बी ओ माइनस बी ए से मानकर दूरता के पे मैंने लक्ष्य कर एठार ए बिंदुर स्थानांक ए बी बी बिंदुर स्थानांक माइनस बी ए अर्थात एटी एक्स वन है ए वाई वन है एठार एक्स टू है माइनस बी वाई टू है ए तेबे दूरतार सूत्र पकेबा आमर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री रो उपपाद्य वन एक्स टू माइनस एक्स वन वर्ग प्लस वाई टू माइनस वाई वन वर्गर रूट ओवर एक्स टू मान के पे ना माइनस बी माइनस ए वर्ग प्लस ए माइनस बी वर्गर रूट ओवर पे मैंने मुझे माइनस कमन नापर यहाँ होगा ए प्लस बी वर्ग तेणु माइनस अफ ए प्लस बी होल स्क्वायर प्लस ए माइनस बी वर्गर रूट ओवर पे मैंने लक्ष्य कर ये माइनस वर्ग कौन हो प्लस तेरे कौन आउ रहा ना ए प्लस बी वर्ग प्लस ए माइनस बी वर्गर रूट ओवर तेरे पे मैंने कह ए प्लस बी वर्ग प्लस ए माइनस बी वर्गर सूत्र कौन ना यार सूत्र हूँ टू होल इंटू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर तेणु आर फर्मूला पकईदेली टू होल इंटु ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर एवं रूट ओवर अच्छी होल रूट ओवर तेणु एठारे जो प्रश्न पचार ए बी दूरता ए दूरता आम निर्णय कले टू होल इंटु ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर होल रूट ओवर तेरे केपसन टी ठीक पिले अपसन सी हे राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 23 एक त्रिभुजर शीर्ष बिंदु त्रयर स्थानांक पिले पचार क्षेत्रफल केते वर्ग एकक तेब लक्ष्य कर पिले त्रिभुजर तीनोटी जाक शीर्ष बिंदुर स्थानांक से आम पाईगले एक्स वन है जीरो वाई वन है जीरो एक्स टू है टू वाई टू है जीरो एक्स थ्री है जीरो वाई थ्री है टू आम एटी त्रिभुजर क्षेत्रफल निर्णय करवा त्रिभुजर पिले क्षेत्रफल सूत्र आम स्थानांक जमितर उपवाद्य तीन तेज क्षेत्रफल सूत्र समस्त मन रखा हाफ अफ मडुलस एक्स वन होल इंटू वाई टू माइनस वाई थ्री प्लस एक्स टू होल इंटू वाई थ्री माइनस वाई वन प्लस एक्स थ्री होल इंटू वाई वन माइनस वाई टू बर्तमान आम भैल्यू पुट करद हाफ एक्स वन जगह जीरो पड़ा यहाँ हो जीरो माइनस टू अर्थात वाई टू माइनस वाई थ्री सेपरी एक्स टू है टू एवं एक्स थ्री है जीरो एटे वाई टू माइनस वाई थ्री मान टू माइनस जीरो वाई वन माइनस वाई टू मान जीरो माइनस जीरो तेज आपको आम समाधान कले पाइबा हाफ मडुलस अफ यहाँ पे जीरो संगे प्रडक्ट हो मैं जीरो हम यहाँ दुई दुगुण चार यहाँ जीरो संगे प्रडक्ट हो मैं जीरो हम तेज टोटाल आम आर परम मान पाईगले चार अर्थात हाफ इंटू चार आपको जदि आम लघिष्ट करवा तेब यहाँ हो दुई वर्ग एकक अतएव त्रिभुजर क्षेत्रफल है दुई वर्ग एकक देखा केपसन दुई वर्ग एकक अच्छी अप्सन सी हे राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 24 पी ओ क्यू बिंदु द्वय मध्य दूरता पांच एकक पी क्रमित जोड़ी एक चार और क्यू बिंदुटा एक्स अक्ष अवस्थित हेले क्यू क्रमित जोड़ी केते वर्तमान पिले आम 20 नंबर प्रश्न जेपरी करते 24 नंबर प्रश्न से हीपरी देख पिले एठरे पी बिंदुर स्थानांक एक चार क्यू बिंदुटे आमर एक्स अक्षर रोचे जेहेतु यह एक्स अक्षर रोचे यार वाई स्थानांक जीरो हेब तेणुक मुझे मन कर क्यू बिंदुर स्थानांक एक्स जीरो दूरता देखिए पांच एकक अर्थात पी क्यू देला पांच एकक तेब पिले आम से दूरतार सूत्र पकेबा एक्स टू माइनस एक्स वन वर्ग प्लस वाई टू माइनस वाई वन वर्गर रूट ओवर इज इक्वल टू फाइव एपट रूट ओवरटा आरपटे गला स्क्वायर हो गला एठे वर्तमान सूत्र पकईदा ए माइनस बी होल स्क्वायर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी एटा हो गला माइनस फोर वर्ग 16 यहाँ पर
आरएचएस जो 25 थिला एलएचएस को चली आसला आपको समाधान कला पर गोटे दीघाती समीकरण आम पाइले एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स माइनस एट इज इक्वल टू जीरो। बर्तमान माइनस टू एक्स को मुझे भांगिली माइनस फोर एक्स प्लस टू एक्स तेज बर्तमान प्रथम दुईट पदर मुझ एक्स कमन ने आते रहा ना एक्स होल इंटु एक्स माइनस फोर एठार प्लस टू कमन ने रहा एक्स माइनस फोर तेज टोटाल आम एक्स माइनस फोर कमन ने आउ रहा एक्स प्लस टू इज इक्वल टू जीरो मैंने एक्स माइनस फोर इज इक्वल टू जीरो किंबा एक्स प्लस टू इज इक्वल टू जीरो मैंने पाईगले एक्स इज इक्वल टू जीरो किंबा एक्स इज इक्वल टू माइनस टू एक्स आम दुईट मान पाइले तेणु आम क्यू बिंदुर स्थानांक जो एक्स जीरो नहीं तेज ये आम पाईगले क्यू बिंदुर स्थानांक फोर जीरो माइनस टू जीरो तेज देखा आम ऑप्शन रे कौन उत्तर अच्छी एवं क्यों उत्तर टी ठीक पे देख एटे फोर जीरो नहीं किंतु माइनस टू जीरो अच्छी तेणु ऑप्शन ए माइनस टू जीरो होउछि राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 25 जदि के वन बाय टू बिंदु टी माइनस टू थ्री थ्री माइनस टू बिंदु द्वयर संयोजक रेखाखंड मध्य बिंदु हुए तेज के मान के तेज लक्ष्य कर पिले मनकर ए बिंदुर स्थानांक माइनस टू थ्री एवं बी बिंदुर स्थानांक थ्री माइनस टू एवं ए बी रो मध्य बिंदु हला पी ए पी बिंदुर स्थानांक देछि के एवं वन बाय टू आमको ए के रो मान निर्णय करिवाकु पड़िबो तबे के टा पिले आमर मध्य बिंदुर एक्स स्थानांक तबे मध्य बिंदुर एक्स स्थानांक देछि के मध्य बिंदुर एक्स स्थानांक पिले सूत्र कण ना एक्स वन प्लस एक्स टू बाय टू इज इक्वल टू के एक्स ना माइनस टू एक्स टू है थ्री तेणु माइनस टू प्लस थ्री बै टू इज इक्वल टू के तेज वजन करदे टू के होगा प्लस थ्री रु माइनस टू गले वन तेज ह्वाट इज द भैल्यू अफ के इज इक्वल टू वन बै टू तेणु प्रश्न पचारिता के रान है वन बै टू अपसन बी है रईट आंसर। क्वेश्चन नंबर 26 गोटे रेखाखंड सर्वाधिक केतोटी वृत्तर ज्या हो पार यह बारंबार पे आलोचना करा मन रख गोटे रेखाखंड सर्वाधिक असंख्य वृत्तर ज्या हो पार सो ऑप्शन डी असंख्य होउची राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 27 गोटे वृत्तर एक चापर डिग्री परिमाप 60 डिग्री हेले संपृक्त ज्या और व्यासार्धर अनुपात केते सुंदर प्रश्न टीए पे लक्ष्य कर गोटे वृत्त एथेर गोटे चाप नहीं एक्स बी एवं ए चापर डिग्री परिमाप अर्थात मेजरमेंट अफ ए एक्स बी चाप इज इक्वल टू 60 डिग्री आम बेसिक कनसेप्ट जाणीचे कौन से एक चापर डिग्री परिमाप तहार केन्द्रस्थ कोणर परिमाण संगे सामान अर्थात ए एक्स बी चापर डिग्री परिमाप जहाँ ए ओ बी रो परिमाण से तेणु मेजरमेंट अफ ए ओ बी होगा 60 डिग्री ये कोण आम 60 डिग्री पाईगले अच्छा ओ ए बी त्रिभुज ओ ए इज इक्वल टू ओ बी कहीं गोटे वृत्तर व्यासार्ध जदि दुईट गोटे त्रिभुजर दुईट बाहूर दैर्घ्य सामान है तार सम्मुखीन कोण दुईट सामान अर्थात ओ ए बी इज इक्वल टू ओ बी ए तेबे ए ओ ए बी इज इक्वल टू ओ बी ए केते हबो ना 180 माइनस 60 बाई टू कारण ए कोणर परिमाण 60 ए दुईट जाक कोण सामान तेणु 180 रु 60 फेड़िकी दुई हरिया हेला आमर 60 डिग्री अर्थात ओ ए बी गोटे समबाहु त्रिभुज जदि यह समबाहु त्रिभुज है तेबे ओ ए इज इक्वल टू ओ बी इज इक्वल टू ए बी पचारिछि संपृक्त ज्या एवं व्यासार्धर अनुपात केते जेहेतु दुईट जाक ज्यार दैर्घ्य एवं व्यासार्धर दैर्घ्य सामान तेणु दुईट सामान संख्यार अनुपात केते हबो पिले ना वन बै वन अर्थात वन इज टू वन तेणु प्रश्न पचारिता संपृक्त ज्या व्यासार्धर अनुपात राइट आंसर इज वन इज टू वन ऑप्शन डी होउछि राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 28 दत्त चित्र रे ओ वृत्तर केन्द्रबिंदु मेजरमेंट अफ एक्स बी चाप इज इक्वल टू 65 डिग्री मेजरमेंट अफ बी वाई सी चाप इज इक्वल टू 135 डिग्री हेले ए बी सी केते माने लक्ष्य कर एक्स बी चापर डिग्री परिमाप देछि 65 डिग्री एवं बी वाई सी चापर डिग्री परिमाप देछि 135 डिग्री आमको पचारिछि ए बी सी कोणर परिमाण केते तबे आमे पिले ए जेड सी चापर डिग्री परिमाप पाइछि बना नै 360 माइनस
65 प्लस 135, 65 रे 135 मिसेल हला 200, 360 रु 200 माइनस कले हला 160। तबे आमे ए जेड सी चापर डिग्री परिमाप पाई गले, किंतु प्रश्न से पचार छि ए बी सी कोण, एई कोणटी पिले पचार छि। पिले देख आमर प्रमेय 2.6 अनुसार कौन से एक चापर अंतर्लिखित कोण परिमाण विपरीत चापर डिग्री परिमापर अर्धेक संगे सामान, तेणु आम लिखिपर मेजरमेंट अफ ए बी सी इज इक्वल टू ए बी सी कोणर विपरीत चाप किए ना ए जेड सी, तेणु मेजरमेंट अफ ए जेड सी चापर डिग्री परिमापर अधा। एबे बर्तमान आम निर्णय कले मेजरमेंट अफ ए जेड सी के 160, तेणु 160 बै 2 इज इक्वल टू 80 डिग्री। तेणु पचार मेजरमेंट अफ ए बी सी, ए बी सी है 80 डिग्री। देखा क्यों ऑप्शन रे 80 डिग्री अच्छी, ऑप्शन सी हूँ राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 29, दत्त चित्र रे ओ वृत्तर केन्द्रबिंदु मेजरमेंट अफ ए वाई सी चाप इज इक्वल टू 120 डिग्री एवं मेजरमेंट अफ बी जेड सी चाप इज इक्वल टू 80 डिग्री पचार ए सी वि कोणर परिमाण के 28 नंबर प्रश्न जेपरी दे 29 नंबर प्रश्न से तेज लक्ष्य कर पिले आमर ए वाई सी चापर डिग्री परिमाप दे 120 डिग्री, बी जेड सी चापर डिग्री परिमाप दे 80 डिग्री, तबे आम ये पाई ए एक्स बी चापर डिग्री परिमाप, एक्स बी चापर डिग्री परिमाप के 360 माइनस 120 प्लस 80, 120 रे 80 मिसेले 200, 360 रु 200 गले 160। तबे पचार पिले ए सी बी यही कोणटी पचार एसीबी कोणर परिमाण विपरीत चापर डिग्री परिमाप अर्धेक संगे सामान, तेनाली मेजरमेंट अफ एसीबी इज इक्वल टू हाफ अफ ए एक्स बी चापर डिग्री परिमाप अकॉर्डिंग टू प्रमेय 2.6। तेणु एक्स बी चापर डिग्री परिमाप है 160, 160 बाई 2 इज इक्वल टू 80 डिग्री, तेणु मेजरमेंट अफ एसीबी 80 डिग्री, ऑप्शन डी हेउची राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 30, गोटे वृत्त रे एक जार गोटे प्रांत बिंदु केन्द्र ठार 5 सेमी दूर से एवं ज्याटीर मध्यबिंदु केन्द्र ठार 3 सेमी दूर से अवस्थित, तेज ज्याटीर दैर्घ्य केते सेमी। तेज पिले माने लक्ष्य कर दत्त चित्र रे एबी होउची एक ज्या एवं एबीर गोटे प्रांत बिंदु ए केन्द्र ठार 5 सेमी दूर से अच्छी अर्थात ओ ए है 5 सेमी एवं उक्त जार मध्यबिंदु डी ए मध्यबिंदु डी टी केन्द्रबिंदु ठार 3 सेमी दूर से अच्छी अर्थात ओ डी है 3 सेंटीमीटर। तेज लक्ष्य कर पिले ओ डी ए गोटे समकोणी त्रिभुज जेहेतु एबी है डी मध्यबिंदु तेज निश्चिंत भाव में ओ डी टा एबी प्रति लंब हेबो, तेणु ओ डी ए गोटे समकोणी त्रिभुज एथेरे आमर ओ ए देदेला ओ डी देदेला, तुम्हें ए डी पाई ना ना पाइथागोरस फर्मूला अनुसार ए डी है आमर ओ ए वर्ग फेडाण ओ डी वर्गर रूट ओवर अर्थात 5 वर्ग माइनस 3 वर्गर रूट ओवर, 5 वर्ग 25, 3 वर्ग 9, 25 रु 9 गले 16, 16 रूट ओवर है 4, तामने ए डी पाइले 4। तबे पिले माने आमे ए डी पाइले एवं डी होउची एबी रो मध्यबिंदु दत्त देछि, ता माने एबी रो दैर्घ्य आमे केमती पाइबा ना एबी इज इक्वल टू 2 ए डी अर्थात 2 इंटू 4 इज इक्वल टू 8 सेंटीमीटर, तेणु एबी रो दैर्घ्य बा जार दैर्घ्य 8 सेंटीमीटर। देखिबा केम ऑप्शन टी ठीक, ऑप्शन ए हेउची राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 31, गोटे दत्त रेखाखंड सर्वाधिक केतोटी वृत्तर व्यासार्ध हो पार, पिले मन रख गोटे रेखाखंड सर्वाधिक दुईट वृत्तर व्यासार्ध हो पार, सो ऑप्शन सी 2 होउची राइट आंसर। मु तुमको चित्र माध्यम रे देखौची सर्वाधिक दुईट वृत्तर से व्यासार्ध हो पार, देख एटी गोटे वृत्तर व्यासार्ध हला एवं एई वृत्तर मध्य सेटा व्यासार्ध हो, सेकेंड वृत्तर मध्य व्यासार्ध, एटा हला एस वन एटा हला एस टू, तेणु यू मनकर आपको मुझे ए बी ए बी रेखाखंडटी एस वन वृत्तर व्यासार्ध एस टू वृत्तर व्यासार्ध, तेणु गोटे रेखाखंड सर्वाधिक दुईट वृत्तर व्यासार्ध हो पार। क्वेश्चन नंबर 32, दत्त चित्र रे ओ केन्द्रबिंदु बी ए सी इज इक्वल टू 120 डिग्री हेले ओ बी सी केते, तबे पिले माने ए प्रश्नटी समाधान करबा को हेले आम अनुशूनी बहिर 2B र 17 नंबर सेकेंड आई सामान्य कथन को आमको मन रखा पड़ो। से सामान्य कथन कौन अच्छी पिले ना जदि एक त्रिभुजर परिवृतर केन्द्र ओ त्रिभुजर बहिष्ठ बिंदु हुए एवं ए ओ ओ
BC रो उभय पार्श्व रे विपरीत पार्श्व रे अवस्थित होंती तेबे BAC माइनस OBC इज इक्वल टू 90 डिग्री एहा आमे 17 नंबर सेकंड आई रु सुस्पष्ट बुझिहला पिले तेनु देखो एई चित्र रे मध्य सेया देइछि ए ओ ओ BC रो विपरीत पार्श्व रे अवस्थित एवं ओ बिंदु टी त्रिभुज रो बहिष्ठ बिंदु ता माने एठी हमरो एई सूत्र पकेबा मेजरमेंट ऑफ BAC माइनस मेजरमेंट ऑफ OBC इज इक्वल टू 90 डिग्री तबे लक्ष्य करो BAC जगह मु 120 डिग्री पकेली माइनस मेजरमेंट ऑफ OBC इज इक्वल टू 90 डिग्री दिस इंप्लाइज ए माइनस OBC को मु RHS को नै गली 90 टक मु LHS को नै आसीले ता माने 120 माइनस 90 इज इक्वल टू मेजरमेंट ऑफ OBC तबे दिस इंप्लाइज मेजरमेंट ऑफ OBC इज इक्वल टू 30 डिग्री तो मेजरमेंट ऑफ OBC हैला 30 डिग्री देखिबा केउ ऑप्शन टी ठीक ऑप्शन बी हेउची राइट आंसर।